हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है रैम्बो रॉकी टेक चैनल में। तो दोस्तों, आज मैं आपको सिखाऊंगा जेब्रोनिक्स का होम थिएटर है। इसमें जो है इसका बेस चल रहा है पर छोटे स्पीकर नहीं चल रहे हैं। तो देखिए आप इसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने इसको ऑन कर लिया है। ऑन करने के बाद मैं इसको यहाँ से ऑन करूँगा और उसके बाद मैं इसको FM मोड पे लाऊंगा। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको ट्यूनर मोड पे आ गया है। ये देखिए दोस्तों, इसमें इसका बेस चल रहा है। ये देखिए दोस्तों, इसमें बेस बज रहा है पर इसमें छोटे स्पीकरों की आवाज़ नहीं आ रही है। देखिए, इसमें बेस की आवाज़ आ रही है पर छोटे स्पीकरों की आवाज़ नहीं आती। तो देखिए इसका समाधान कैसे होगा। इसमें इसके छोटे स्पीकर नहीं बज रहे हैं दोस्तों। ये बात, ये देखिए, ये मैंने पीछे कनेक्ट कर रखे हैं। ये देखिए, इसमें 5 स्पीकर लगते हैं, 2 मैंने लगा रखे हैं। दोनों में से किसी में भी आवाज़ नहीं आ रही है और 5 पॉइंट किसी में भी आवाज़ नहीं आ रही है दोस्तों। इसके छोटे छोटे 5 स्पीकर है। 5 स्पीकर लगाने के बाद भी इसमें, ये देखिए दोस्तों, मैंने इसके दोनों सॉकेट लगाए। इन 5 पॉइंटों में मैंने स्पीकर लगा के चेक करा पर इनमें से कोई भी स्पीकर नहीं बज रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इसका समाधान करते हैं। अब दोस्तों, हम इस इस जेब्रोनिक्स के होम थिएटर में क्रिएटिव का स्पीकर लगाकर चेक करेंगे, जो हमारे पास ऑलरेडी मौजूद है। ठीक है, तो देखते हैं सॉकेट में इसको लगाने के बाद आवाज़ आती है या नहीं आती है। ये देखिए दोस्तों, इसमें आवाज़ आने लगी है। इसका मतलब दोस्तों, हमारा जो है होम थिएटर बिल्कुल ठीक है। 5 सॉकेट में आवाज़ लगा के दिखाऊंगा दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, मैं 5 सॉकेट में इसका स्पीकर लगा के दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, इसमें अब लगाने पर भी आवाज़ आ रही है। ये देखिए दोस्तों, इसमें लगाने पर भी आवाज़ आ रही है। इसमें लगाने पर भी आवाज़ आ रही है। इसमें लगाने पर भी आवाज़ आ रही है और इसमें लगाने पर भी आवाज़ आ रही है। इसका मतलब दोस्तों, हमारे ये होम थिएटर बिल्कुल जेब्रोनिक का ओके है। तो इसका मतलब हमारे स्पीकर, जो 5 स्पीकर इसमें लगते हैं यहाँ पर, वो ख़राब है। तो उनको हम रिपेयर करेंगे। ये देखिए दोस्तों, जेब्रोनिक के स्पीकर हैं। ये 5 स्पीकर हैं। इसमें से इस तरीके के 5 स्पीकर। तो अब इनको खोलकर हम ठीक करेंगे। इसको खोलने के लिए हम चाकू की सहायता से इसको यहाँ से इस कवर को हटा लेंगे दोस्तों। इस तरीके से इसको हटा के इसको चारों नटों खोल के स्पीकर को ठीक करें। इन नटों को खोल के स्पीकर को इस तरीके से हटा लेंगे और इसकी जो वायरिंग है ना, इसकी वायरिंगों को चेंज करेंगे दोस्तों। ये जो वायरिंग होती है, इनको चेंज करने के बाद हम स्पीकर को चला के देखेंगे। देखिए दोस्तों, मैंने इस स्पीकर के दोनों बारे चेंज कर लिए हैं। इस बार इसको देखते हैं बजा के। ये देखिए दोस्तों, हमारा स्पीकर बज रहा है। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसके स्पीकरों को ठीक करा है। इन वाले स्पीकरों को, अंदर के स्पीकर चेंज कर दिए हैं। आप इनके स्पीकर चेंज भी कर सकते हैं या इनको रिपेयर करके इसके अंदर वाले स्पीकरों को, आप इस तरह के स्पीकर होते हैं तो उनको रिपेयर करके इसके अंदर लगा सकते हैं या फिर इनको ठीक भी कर सकते हैं। तो इसके बाद देखिए, हमारे सारे स्पीकर बजने लगे हैं। आपको देखिए, मैं साउंड सुनाता हूँ। आप हो, मैं तो सूरज की किरणों में भीगा बहुत, ओस बन के गिरी जो नमी आप हो। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। धन्यवाद।